हाय एवरीवन, वेलकम और वेलकम बैक इन चैलेंज क्वीन जीएस चैलेंजिंग वीडियोस चैनल। और आज मुझे आ रहे हैं नेचुरल हिकअप्स, जो कि आप काफ़ी टाइम से बोल रहे थे लेकिन कंटिन्यू नहीं आ रहे हैं। तो मैंने सोचा थोड़ा थोड़ा मैं वीडियो तो स्टार्ट कर देती हूँ और जब मुझे कंटिन्यू आएंगे तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। और नेचुरल का क्या है ना, कुछ पता नहीं कितनी देर के लिए आए, सो दैट्स वाई मैंने वीडियो स्टार्ट कर दिया है। अभी आपके लक के ऊपर है कि कब तक आते हैं, और आते भी हैं नहीं आते हैं। तो नेचुरल ब्रप्स और नेचुरल हिकअप्स हैं ये। हालांकि आई डोंट नो हाउ लॉन्ग इज इट, सो लेट्स स्टार्ट and let's see what happened. So today I am going to do hiccups and burps challenge, natural hiccups and natural burps challenge. तो देख लेते हैं क्या होता है, फिर स्टार्ट कर ही देती हूँ मैं। लेकिन हाँ, नेचुरल है तो ऐसे ही आपको देखना पड़ेगा पार्ट पार्ट में, क्योंकि जब हम कुछ खा के करते हैं ना तो एक साथ आ जाते हैं और हम उसको बैठ के कर लेते हैं। लेकिन जब आ रहे हैं ना तो मुझे तो थोड़ी थोड़ी देर पे आते हैं, और नहीं आते तो फिर लॉन्ग डिस्टेंस हो जाता है। ऐसा ही मेरे साथ एक दिन और हुआ था, तो आज मैंने स्टार्ट कर ही दिया था वीडियो में। चलो मैं स्टार्ट कर देती हूँ, क्या होता है फिर पता नहीं। जैसे जैसे मुझे होगा ना मुझे है ना सुबह आ रहे हैं लेकिन कंटिन्यू बहुत कम आते हैं। और कुछ लोगों को ऐसा लगता है ना कि ये बहुत इजी है सब कुछ करना, तो ऐसा नहीं है। हमको इसके लिए स्पेशल टाइम निकालना होता है, हमें अपना 100% देना पड़ता है, हर चीज़ में कंट्रीब्यूट करना पड़ता है, उसके बाद हम कर पाते हैं। हमारे भी घर है, बच्चे हैं, सब है, उसके बाद इसमें मेहनत करनी होती है। तो प्लीज़ जिन लोगों को ऐसा लगता है और वो आके डिसलाइक करते हैं ना, तो प्लीज़ थोड़ा सा समझो। वैसे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता किसी की डिसलाइक से, क्योंकि कुछ ऐसे होते हैं डिमोटिवेट करने वाले, बट मैं डिमोटिवेट नहीं होती हूँ, क्योंकि इतने सारे प्यार करने वाले हैं मेरे पास। आप सब लोग इतना सपोर्ट कर रहे हो मुझे, तो दिल से थैंक यू। और प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। डू लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब प्लीज़ इफ़ यू न्यू। तो प्रेस द बेल आइकन प्लीज़, ओके, सपोर्ट मी, सो आई विल कंटिन्यू। मैं यहाँ पे अच्छी अच्छी वीडियोस लाती रहती हूँ, डालती रहती हूँ, सो प्लीज़ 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 सपोर्ट मी।
and this is the requested, highly requested video. मैं जितना कर सकूंगी उतना करूंगी। आई मीन जितने टाइम तक मुझे लाउड आएंगे वही मैं करूंगी। बीच में जब स्लो होते हैं तो मैं स्किप कर दूंगी। आज यहाँ पे सीजन मौसम ऐसा आई थिंक रेनी है ना, तो उसकी वजह से नेचुरल ब्रप्स हो रहे हैं मुझे। और ये कप्स तो आई डोंट नो वाई, बट आई एम सो ग्लैड बिकॉज ऑफ दैट। काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास नेचुरल हिकअप्स एंड नेचुरल ब्रप्स की। सो हियर आई एम विद नेचुरल ब्रप्स एंड हिकअप्स। प्लीज़ यार, प्लीज़ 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 help me and support me. I have completed your all requested, so please help me and support me. इतनी हालत खराब हो रही है ना मेरी आज सुबह से। आई रियली टायर्ड बिकॉज ऑफ माई हिकअप्स एंड विद ब्रप्स, सो आई एम रियली टायर्ड विद दिस, बट आई थिंक कि मैं वीडियो बना लूँ फाइनली नेचुरल हिकअप्स एंड ब्रप्स का। सो दैट्स वाई आई एम हेयर एंड योर गुड लक फॉर दिस कि मुझे कंटिन्यू आ रहे हैं। मतलब सुबह से मुझे ऐसा हो रहा था ना 2, 5 सेकेंड 10 सेकेंड मतलब 50 सेकेंड के लिए आ रहे थे, बट इतने में कैमरा स्टार्ट करते ही बंद हो जा रहे थे।
फिर अभी मुझे कंटिन्यू हुए, थोड़ा मुझे लगा तो मैंने चला चलो स्टार्ट तो करती हूँ, जो होगा वो देखा जाएगा. सो आई थिंक do you like my this video? I hope you like it. मेरे हेडेक होने लगा इसकी वजह से. Okay, I think I have completed my request. So please guys, support me and share my videos with your family, friends and relatives. Thank you so much for watching. Bye bye. Love you.